अपना गाड़ी लोड हो चुका है, जो कि धनबाद का लोड हुआ है, झारखंड का। और अभी हम लोग यहाँ पे रुके हैं। आप इधर का वेदर देख सकते हो, बारिश पूरा लगा हुआ है और पूरा ही ग्रीनरी जैसा एरिया है। पूरा ये हरियाली आप लोग देख सकते हो, चारों साइड ही पूरा जंगल जैसा एरिया है और काफ़ी खूबसूरत लोकेशन आ रहा है यहाँ पे।